वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। ये कंदम काटने के लिए बंदे नहीं मिल रहे थे, एक बंदा खसूसी तौर पे लाए हैं। ये मोहम्मद तारक वसीम साहब हैं, जिन्होंने कहा कि तनख्वाह कम मिलती है, अब मुझसे कटवाई करवाओ, और वो अब उनसे कटाई करवा रहे हैं। ड्राई पोर्ट के नज़दीक तुसी तो करन दे माहिर हो यार, करया कर यार हर साल। मैं वेख लिया थोड़ी जी वड्डी हुई भी होनी आए कि कनाल तो बंदे वड़ छन्नी ने 5 मिनटा चो। हाँ ये तो है। पढ़े लिखे लोग भी अपने झटके माहौल को तैयार कर रहे। थक गए हो? कनाल तो वाढ़ी ली है। हाँ जी। अच्छा, 1.5 कनाल हो गई है। 1.5 कनाल हो गई। ये गंदम की कटाई आपको कैसी लगी सर? बहुत अच्छी लगी जी, बहुत मजा आया। अच्छा, तो हर साल ये इसमें हिस्सा लिया करेंगे? अगले साल से ठेका लेकर काम करेंगे। अगले साल से ठेका लेकर काम करेंगे। चले ठीक है जी। ए हुण वेखो इदा कट्टी दी है, तुसीं भी कट्टी है। थोड़े किन्ने बच्चे चीज रह गई उत्थे दिखाओ की है। मैं घंटे की प्रैक्टिस है फिर ठीक हो जाना। हाँ वो तो फिर प्रैक्टिस की थी आई है ना। वेख लो उन्होंने किदा चल रहे हैं। हालांकि माशाल्लाह साडे मामू साहब जेडे ने कोई 75-80 दी एज दे, फिर वर्किंग वेख लो।